क्या आपने कभी सोचा है कि जब कोई ट्रेन गुजरती है तो ठक ठक की आवाज क्यों सुनाई देती है? आइए जानते हैं। दरअसल आप जो आवाज सुनते हैं वो ट्रेन के पहिए और पटरियों के बीच टकराने से निकलती है और जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ती है ट्रेन के पहिए पटरियों के साथ संपर्क बनाते हैं जिससे लगातार तेज आवाज उत्पन्न होती है। ट्रेन के पहिए आकार में थोड़ा शंकुआकार होते हैं जिनमें अंदर की तरफ एक छोटा व्यास होता है। यह डिजाइन तय करता है कि ट्रेन रेलवे ट्रैक पर बनी रहे। हालांकि ट्रेन की पटरियां पूरी तरह से चिकनी नहीं होती है, उनमें छोटे